हेलो एवरीवन, मैं हूँ शिवम और आज का टॉपिक है कि बीप नॉइज़ को कैसे हटाएं लैपटॉप से, जो प्रॉब्लम हमें देता है जब हम इसे चालू करते हैं तभी। तो चलिए देखते हैं हम इस वीडियो में, और इसका सॉल्यूशन भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले आपको विंडोज़ में जाना है। विंडोज़ में जाने के बाद सेटिंग ओपन करना है आपको। सेटिंग ओपन हो जाएगा, उसके बाद आप देखेंगे लास्ट ऑप्शन रहेगा अपडेट एंड सिक्योरिटी। अपडेट एंड सिक्योरिटी ओपन होने के बाद आपको एक रिकवरी का ऑप्शन आएगा जो रहेगा लेफ़्ट हैंड साइड में। उसके बाद दो ऑप्शन आपको दिखेगा, गेट स्टार्ट फर्स्ट ऑप्शन, और सेकेंड ऑप्शन रहेगा रीस्टार्ट नाउ। रीस्टार्ट नाउ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक कर जब आप करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू तीन ऑप्शन दिखेंगे, ट्रबल शूट, टर्न ऑफ योर पीसी। आपको ट्रबल शूट ऑप्शन पे क्लिक करना है। ट्रबल शूट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन आएगा, रीसेट दिस पीसी, एडवांस ऑप्शन। तो एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको सेकेंड ऑप्शन पे जाना है, स्टार्टअप सेटिंग्स पे। उसके बाद आप वहाँ पे देख सकते हैं कि सारे लिस्ट आ जाएंगे स्टार्टअप सेटिंग में क्या क्या ऑप्शन होने वाले हैं। देन आपको रीस्टार्ट पे क्लिक करना है। जब तक आपका पीसी रीस्टार्ट हो रहा है तब तक आपको कुछ नहीं करना है, वेट करना है। रीस्टार्ट होने के बाद जैसे आपका पीसी रीस्टार्ट हो जाएगा, आप उसे यूज़ करके देख सकते हैं। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, और कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, और फ्रेंड के साथ शेयर करें। सब्सक्राइब करना ना भूलें। लव यू ऑल।